बिठा को तो बोर्ड करा करेगा मैं मोहन ले लो करो खड़े करो इधर खड़े करो मोहन इधर रुका दो गाड़ी रुका दो ना इधर देखेंगे गाड़ी दिखा है रुका तो और क्या है बात एक मैं उसको प्यार से बोल रहा तो देने से मतलब बोल और एक बार बोलना मैं बोला अंदर बैठने का तो बैठ के रहो और